दोस्तों ये आप देखिए, पहले इस जगह कितना कचरा था, दूध के दाग थे, और आप इस बाइक की चमक दमक देखिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल माई विलेज लाइफस्टाइल। मेरा नाम मोहम्मद शायान, मेरे भाई का नाम मोहम्मद फहदान। और अब हम स्कूल से आए और हमने कहा कि आपके साथ एक छोटी सी वीडियो शेयर कर दें। और फिर हम स्कूल से आए, कपड़े बदले हैं, खाना खाया है, और फिर हम बाहर डॉग पे आए हैं, अपने बाइक पे डॉग पे आए हैं। और फिर हमने कहा कि चलो आपको अपना डॉग दिखाती है। और देखिए इधर वो सोलर प्लेट लगी हुई है, ये आप देख सकते हैं, और इस पे ये लाइटें भी चल रही हैं। ये देखिए, एक ये और एक उधर भी है, ये सामने। और इस पे एक पंखा भी है, ये भी आप देख सकते हैं, ये पंखा। और आइए आपको हम अपना डीसी इन्वर्टर दिखाएं, आइए। जिसको लोग पंजाबी में यूपीएस कहते हैं। ये है हमारा इन्वर्टर, ये देखिए, और इसकी बैटरी भी देख सकते हैं। और इस पे एक और पंखा चल रहा है, वो ये है, और एक ये सामने लगा है छोटे वाला। तो आइए गाइस बाहर की तरफ जाएं। लेंसी आपने सब कुछ देख लिया होगा, तो चलिए गाइस बंद कर दो। ये देखिए लाइट ऑन है। हम गांव से आए हैं अपने इस बाइक पे। ये बाइक आप देख सकते हैं, ये हम इस पे दूध लटकाया है, जिसकी वजह से इसका इंजन काफ़ी गंदा हो गया है। और इरादा हमारा ये है कि इसको हम धो देंगे। तो तो जब हम इसको धोएंगे वो भी वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तो गाइस ये आप देखिए, हमारी गाय, हमारे पापा जी दूध चो रहे हैं। ये देखिए इसका दूध निकला, ये गाय खड़ी है। ये देखिए दोस्तों इसका दूध, ये देखिए ये हमारी गाय और वो उसकी छोटी बछड़ी। और ये आप देख सकते हैं, ये कुत्ते वाली मशीन, इस पे तीन इन पैनों पे मोटरें चल रही हैं। एक ये है कुत्ते की, और आइए आपको बाहर का नजारा। ये देखिए, ये थोम देखिए, ये और उधर देखिए, वो सामने वो हमारा कमाद जिन लोगों को हमने दिया है वो लेने आए हुए हैं, वो आप देख सकते हैं। और ये एक और मोटर, ये आपको नजर आ रही होगी, देखिए। तो गाइस हमने काफ़ी दिनों से इसको धोया नहीं, इस पे बहुत काम कर रहे हैं, तो अब इसको धोएंगे। तो चलिए, तो गाइस अभी हम बाइक को सर्विस करने गए हैं, और ये देखिए बाइक की ना गंदा, और अंदर जाके आपको दिखाते हैं कैसे मोटर चलानी है। तो आइए। तो गाइस पहले एक बात आपको बताएं, यह भी जो मोटर है यह भी इन पैनलों पे चल रही है। तो देखें इसको कैसे चलाना है, वो भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए, सबसे पहले ये वाला ब्रेकर ऊपर कर दिया वाई, और अब इसको हमने ऊपर कर दिया, और इस बटन को ऑन किया तो वो चलने लग पड़ी। तो आइए बाहर देखें, आइए पानी खोलते हैं। तो पानी आज गाइस ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए कितना अच्छा पानी निकल रहा है। सोना पकड़ेंगे। तो गाइस देखिए आप,
मिट्टी इसके अंदर से निकली अभी, और अभी इसमें और भी मिट्टी निकलेगी। इस इंजन की जगह पे बहुत दूध गिरा, क्योंकि इस जगह हमने इसको लटकाया और बाल्टी का मुझे लगता है ढक्कन खुल गया और यहाँ पे दूध हो गया। और अभी इतने दाग यहाँ पे नहीं है इस जगह पे। और अभी इसको सरफ मारते हैं, ये सरफ भी आ चुकी है। ये देखिए कपड़े पे सरफ, ये आप देख सकते हैं, ये आप गीला करके इसको रखना। गाइस देखिए तो साइकिल की कितनी मैल उतर रही है। तो आप देखिए गाइस इसमें कितनी प्रेशर से पानी आ रहा है। चला अब हमारा गाइस पूरी तरीके से हो गया है सर्विस। ये अब पूरे तरीके से सर्विस हो चुका है। अब हमारा बाइक पूरी तरीके से सर्विस हो चुका है। तो गाइस अभी इसको हम अपनी बाइक को सर्विस मारने लगे हैं। तो देखें, ये देखिए सर्फ सही इसको साफ करना है। इस जगह पे बहुत था गंद या दूध, इस जगह गिरा था बहुत ज़्यादा। और आप इस बाइक की चमक दमक देखिए। इस पे हमने कितनी मेहनत की है, ये आप देख सकते हैं इसकी चमक दमक की। अभी ये सर्दियों का मौसम है, यहाँ पे हमने ये जगह इसलिए बनाया है, इस जगह पे हम धूप पे बैठते हैं। और जब गर्मियों का मौसम होता है इस जगह पे हम अभी इन दरख्तों के पत्ते भी नहीं हैं, जब इनके पत्ते होते हैं तो छाँव आ जाती है और जहाँ पे हम गर्मियों में छाँव पे बैठते हैं। आप देखिए इसलिए हमने ये पौधे भी लगाए हैं, ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं शाम भी हो चुकी है और शाम को यहाँ पे जो नज़ारा आता है आपको दिखाते हैं। आइए ये आप देखिए, तो देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। इतनी तक अल्लाह हाफ़िज़।